हेलो गाइस, आपको पता है भूकंप आ रहा है रात के 2 बजे नोएडा में, वो भी 5.7। अभी मैंने सो ही रखा था और अभी जस्ट ऐसे ऐसा कुछ महसूस हुआ, कोई धक्का दे रहा है। मैं उठा तो बाप रे, बहुत हालत खराब हुई। मैं बाहर गया, मैं आपको बाहर दिखाता हूँ। लोग भीड़ लगा के खड़े हुए हैं। आप ये देखेंगे रात के 2 बजे सब के सब लोग नीचे आ गए हैं। ठीक है, मैंने अभी चेक किया इंटरनेट में, तो 5.7 का मैग्नीट्यूड वाला इतना तेज़ अर्थक्वेक था। बाप रे, मुझे लगा सपने में ऐसे कोई धक्का दे रहा है, बट और सपना, मुझे लगा सपना जैसा है ऐसा। बट मुझे ऐसा लगा भूत आ गया। बट मैं जैसे ही उठा, मैंने कहा और भूत ऐसा आया और लोगों की आवाज़ आई नीचे, तो मैंने देखा तो ये भूकंप था। बट अभी मैं जा रहा हूँ नीचे, बहुत बुरे हाल है।